ट्रैक्टर स्टार्ट कर लिया हमने। अब फिर जा रहे हैं जोतने के लिए। जैसा कि आपको हमने बताया था कि हम अगली बार हमारे 2 खेत रह गए थे, पिछली वाले एक रह गया था। ये अपना फार्म हाउस है, वही वाला देखो, ये लोकेशन है उसकी। ये रही लोकेशन अपने फार्म हाउस की। चला रहे तो दोस्तों जा रहे हैं, जा रहे हैं अपने फार्म हाउस पर। आज है अपना डे 2 मिनी ब्लॉग बनाने का। ये देखो आ गए अपने खेतों पर। ये रे चप्पल जोड़। इसी खेत में पहली बार आए थे जोतने और अब फिर आ रहे हैं। पहले सादा जुताई करी थी, अब पटेला लगा कर जुताई करेंगे। भाई अब हमारा काम हो गया था कंप्लीट। अब हम जा रहे हैं अपने फार्म हाउस पर फिर से। अब मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, मिलेंगे भाई। सब्सक्राइब कर लो। आप लोगों ने पिछली वीडियो में कम से कम थोड़ा सा सपोर्ट और बढ़ाया, अब ऐसे ही सपोर्ट बढ़ाते जाओ। धन्यवाद कहूँगा दिल से सारा ने। भाई वो आ गए अपने फार्म हाउस पे। फार्म हाउस पे आने लग रहे हैं। ये रहा अपना फार्म हाउस, देख सकते हो कितना बड़ा बन रहा है। देख लो और मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। राम राम सभी को।